हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू येट अनदर एपिसोड ऑफ प्रोटेक्टर। पहले तो आई एम वेरी सॉरी कि मैं बहुत टाइम के बाद में मैं वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी चीज़ों में ऑक्यूपाइड था। आज का जो मैं टॉपिक लेके आया हूँ कि गर्मी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो आप लोगों के भी घर पे ऑफिस के ऊपर एयर कंडीशनर होगा, उसकी सर्विस के ऊपर मैंने एक ये वीडियो सोचा क्योंकि ये नेट के ऊपर और कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है। और ये जो तरीका है मैं काफ़ी सालों से इस्तेमाल कर रहा हूँ और मैंने खुद भी इस्तेमाल किया अभी भी अपने घर के ऊपर। और एसी आप यकीन करें इतनी ज़बरदस्त कूलिंग करेगी, क्योंकि जिस तरीके से फैक्ट्री से साफ़ होकर आती है एकदम क्लीन हो जाएगी आपकी एसी। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा वीडियो। आपको तीन चीज़ें चाहिए होंगी। एक तो एसी साफ़ करने का ब्रश और एक वाटर का पंप। मैं आपको बता दूंगा, वो बहुत नॉमिनल से पैसों में आता है। और चाहिए आपको हाइड्रोजन पेरोक्साइड 3% कॉन्सेंट्रेट वाला। ये कोई भी मेडिकल शॉप पे आप जाओगे उनको बोलो हाइड्रोजन पेरोक्साइड चाहिए, या आसानी से मिल जाएगा। अब इसका तरीका क्या होता है कि आपने जैसे आगे का एसी का वेंट खोला, तो पहले तो आपकी एसी की नेट लगी हुई होती है जिसके अंदर आपका फ़िल्टर होता है। वो फ़िल्टर नेट होती है, उसको आपको निकाल लेना है, उसको अलग तरीके से उसको साफ़ कर लेना है। बाकी की जो जाली है पीछे, जो मेन चिलिंग यूनिट है, इवापोरेटर यूनिट बोलते हैं या इवापोरेटर कॉइल बोलते हैं जिसको, उसके ऊपर काफ़ी कचरा सालों में जमा हो जाता है और वो जाम हो जाती है। उसकी वजह से कूलिंग एफिशिएंसी कम हो जाती है, हवा नहीं पास हो पाती। तो आपको क्या करना है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड, अगर कोई हेयर स्प्रे आता है, जैसे पंप आता है ना छोटा सा, वो जिसके अंदर स्प्रे भरते हैं, पानी भरते हैं, उसमें तकरीबन आपको लेना है 300-400 ml के करीब हाइड्रोजन पेरोक्साइड 3% वाला। और उसके ऊपर भर के अच्छे से उसको गीला कर देना है, उसको स्प्रे कर करके गीला कर देना। उसमें थोड़ा धुआं जैसा उठेगा, उसमें कोई चिंता की बात नहीं, कोई गर्म नहीं होता, कोई ख़राब नहीं करता, कुछ नहीं करता। ये दो काम करता है, एक तो जो पुराना कचरा है उसको निकाल देगा आसानी के साथ में, और दूसरा क्या करेगा कि आपकी पूरी ग्रिल को डिसइंफेक्ट कर देगा ताकि उसमें कोई कीटाणु या वायरस कुछ भी नहीं रहे। तो ये दो मेन काम है। आप उसको जब अच्छे तरीके से गीला कर दोगे तो उसको एक 5 मिनट का टाइम दो ताकि वो ढीला हो जाए। ब्रश से हल्के हल्के से आपको वो कचरा निकाल देना है, जो आसानी से एकदम निकल जाएगा। जो पहले नहीं निकल पा रहा होगा आसानी से निकल जाएगा। उसके बाद पानी को प्रेशर में बना के उसको साफ़ कर दें, जाली को साफ़ कर दें। और नीचे का जो ब्लोवर की वो होती है, एक फ़ैन होता है जो ऐसा लंबा होता है, उसके अंदर भी काफ़ी कचरा हो जाता है, मैं उसका भी फ़ोटो बता दूंगा। उसको भी चालू करके अच्छे से ब्रश से इसको साफ़ कर लें, हवा लगा लें। इसको एक 2-4 घंटे छोड़ दें ताकि एसी पूरी तरीके से पानी जो है ड्रेन हो जाए, सूख जाए। उसके बाद जब आप एसी चालू करोगे तो आप खुद मुझे दुआएं दोगे कि ये बहुत अच्छा तरीका था। और घर के अंदर बैठे बिठाए बिना पैसा खर्चा करे, बहुत कम खर्चों में, सिर्फ हाइड्रोजन पेरोक्साइड का खर्चा होगा मेरे ख्याल से हाइड्रोजन पेरोक्साइड आपको पड़ेगा 60-70 रुपये का। 300-400 ml आ जाएगा, क्योंकि 18 रुपये का कुछ 50 ml है। तो 50 ml की बोतल मिलती है, आधे लीटर की बोतल मिलती है। इससे आपका काम हो जाएगा। और वाटर यूनिट के ऊपर आप अच्छे से पानी मार के उसकी धूल वूल जो है वो निकाल दें, लेकिन उसको 2-4 घंटे दें ताकि वो आराम से ड्राई हो जाए, वायरिंग में कहीं पानी नहीं जाए, बस। उसके बाद आप अपनी आउटर की जो जाली है, अंदर की जो जाली है, फ़िल्टर यूनिट है, फ़िल्टर की जाली को साफ़ करें, पानी से अच्छे से उसको धोएं, क्लीन करें, उसको लगा दें। और जब रात में आप एसी चालू करोगे तो आप देखोगे कि इसके अंदर बहुत आपको असर पड़ेगा। आपका रूम एकदम चिल्ड होगा और एसी बहुत अच्छा चिल करेगी। इवन 25 डिग्री पे आप रखोगे तो बहुत अच्छा चिल करेगी। और एसी साफ़ करने से फ़ायदा क्या होता है कि एसी की एक तो लाइफ लॉन्ग होती है, क्योंकि जो कचरा वचरा होता है वो एसी को जाम कर देता है। आपके बिल में काफ़ी रिडक्शन होता है, क्योंकि क्या होता है कि जब थर्मोस्टेट आगे लगा होता है, वो जब एसी की ठंडक को नहीं पकड़ेगा तो वो कंप्रेसर को बंद नहीं करेगा, और कंप्रेसर आपका ज़्यादा काम करेगा और ये करेगा। और एक प्रो टिप देता हूँ आपको कि अगर आपके एसी बर्फ़ बना रहा है तो उसकी तीन वजह होती है, या तो उसमें बहुत ज़्यादा कचरा है आगे की जाली में, या तो उसकी गैस कम है। ये दोनों चीज़ें पहले चेक करा लें, या तो उसका थर्मोस्टेट ख़राब हो गया है। ये तीन के अलावा चौथी कोई चीज़ नहीं है। आप उसको तीनों को चेक करवा लें। अगर ये तीनों के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर मेजर प्रॉब्लम जो आता है वो आगे की जाली जाम होने से आता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और बहुत काम आएगा। तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। और अगर किसी वजह से अगर ये वीडियो पसंद नहीं आया तो मुझे डिसलाइक देके मुझे ज़रूर बताएं कमेंट सेक्शन में कहाँ गलती रह गई या कहाँ कमी रह गई। इसी तरीके से हम वर्सेटाइल टॉपिक्स को लेके आते रहेंगे और आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपके तरफ से मुझे प्यार मिलेगा, सब्सक्रिप्शन मिलेंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग टिल एंड।